उत्तर पश्चिम रेलवे द्वारा वार्षिक आयोजित होने वाली राम देवड़ा मेले में यात्री भार को देखते हुए 5 स्पेशल गाड़ियों के संचालन का निर्णय लिया गया है। पहली स्पेशल ट्रेन जो है वो जोधपुर से पोखरण के बीच में संचालित होगी। 2 स्पेशल गाड़ियाँ जोधपुर से राम देवड़ा के बीच में संचालित होगी। जोधपुर से मारवाड़ के बीच में एक स्पेशल गाड़ी संचालित होगी और एक लालगढ़ से राम देवड़ा के बीच में संचालित होगी। ये सारी गाड़ियाँ 25 अगस्त ऑनवर्ड संचालित की जाएगी। यात्रियों से अनुरोध है कि कृपया सुविधा का लाभ उठाएं और उचित टिकट लेकर ही सफ़र करें।